गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही या आवाज़ बिल्कुल कम आ रही है तो आप उसे सॉल्व कैसे करेंगे। वीडियो में मैं आपको 2-3 ट्रिक्स बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपके मोबाइल में आप कोई भी साउंड चलाते हैं या कोई भी सॉन्ग चलाते हैं तो आवाज़ नहीं आती या आवाज़ आती भी है तो बिल्कुल हल्की हल्की आती है, तो आप उसे सॉल्व कैसे करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन कर देनी है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आए आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, आपको इस पर टैप कर देना है। टैप करने के बाद आपको ये 3 ऑप्शन मिल रहे होंगे, मीडिया, रिंगटोन और अलार्म का। इनमें से कोई भी ऑप्शन 0 पर नहीं होना चाहिए, बल्कि इसे फुल कर दें। फुल करने के बाद इन्हें फुल करने के बाद आप देखना आपको आवाज़ आने लग जाएगी। अगर फिर भी आपको आवाज़ नहीं आ रही तो आपको यहाँ 3 ऑप्शन मिलेंगे, वाइब्रेट फॉर इनकमिंग कॉल, वाइब्रेट ऑन साइलेंट, साइलेंट मोड। इनमें से कोई भी ऑप्शन ऑन नहीं होना चाहिए। अगर कोई भी ऑप्शन आप ऑन है तो आप उसे ऑफ़ कर दें। ये जो साइलेंट मोड नज़र आ रहा है इसे ऑन नहीं होना चाहिए, ये यहाँ से भी आपको मिल जाएगा। अगर ये ऑन है तो आप इसे ऑफ़ कर दें। अगर यहाँ पे आपको ये साइलेंट मोड का ऑप्शन नहीं मिल रहा तो आप इस तरह नीचे यहाँ पे आके देख सकते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन म्यूट का, अगर ये ऑफ़ है, अगर ये ऑन है तो आपको इसे ऑफ़ कर देना है और उसके बाद देखना है आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी होगी। अगर फिर भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आप मोबाइल को एक दफ़ा ऑफ़ करके ऑन कर दें। अगर ऑफ़ करके ऑन करने से ये होगा कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती है। अगर फिर भी वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आप किसी शॉप पे ले जाएं तो वो आपको प्रॉब्लम बता देंगे और आप वहाँ से ठीक करवा दें। तो वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।